दोस्तों, घरेलू उपचार और सुखी जीवन चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं खांसी का आसान और घरेलू उपाय। तो आइए देखते हैं खांसी का उपाय। सेंधा नमक की एक 100 ग्राम की डली खरीद कर घर में रख लें। जब भी किसी को खांसी हो, इस सेंधा नमक की डली को चिमटे से पकड़कर आग पर, गैस पर या तवे पर अच्छी तरह से गर्म कर लें। जब यह लाल होने लगे तब गर्म डली को तुरंत आधा कप पानी में डुबोकर निकाल लें और नमकीन गर्म पानी को एक ही बार में पी जाएं। ऐसा नमकीन पानी सोते समय लगातार 2-3 दिन पीने से खांसी, विशेषकर बलगम वाली खांसी को पूर्ण आराम आ जाता है। एक बार इस्तेमाल करने के बाद नमक की डली को सुखाकर रख दें और इस तरह इसे बार बार काम में लिया जा सकता है। इसी से मिलता जुलता एक अन्य प्रयोग इस प्रकार है। 1 ग्राम सेंधा नमक और पानी 125 ग्राम को गरम तवे पर छोड़ दें। पानी जब आधा रह जाए तब उसे गरम गरम पी जाएं। सुबह शाम पीने से खांसी कुछ ही दिनों में मिट जाएगी। हाई ब्लड प्रेशर वाले रोगी को यह प्रयोग नहीं करना चाहिए। दोस्तों, इस नुस्खे को इस्तेमाल करें और कमेंट के ज़रिए अपना फीडबैक ज़रूर दें। हमारा यह वीडियो यदि आपको अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स के साथ भी शेयर करें ताकि इन नुस्खों का फ़ायदा उन सबको भी मिल सके। उपाय हमारे और फ़ायदा आप सबके, इसी ख्याल के साथ अब दीजिए इजाज़त। जल्दी ही फिर हाजिर होंगे कुछ नए मर्ज और उनके आसान से उपायों के साथ। तब तक आप हंसते रहें, मुस्कुराते रहें और अपना ख्याल रखें।